हेलो फ्रेंड्स, प्रीभा टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। आज हम लोग ये देखेंगे मोबाइल मदरबोर्ड में कैसे सील रिमूव किया जाता है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले एसएमटी मशीन का टेम्परेचर हमको 350 डिग्री में सेट करना है और एआर को 5+ हम रखेंगे। मोबाइल की जो मदरबोर्ड होता है उसके जो सील्ड लगाया जाता है उसमें सिलिकॉन का पेस्ट दिया जाता है। हम लोग 11 नंबर ब्लेड से सबसे पहले सिलिकॉन का जो एक पेस्ट होता है उसको हम लोग रिमूव करेंगे। धीरे धीरे चारों तरफ हम लोग उसको कटिंग करेंगे। पहले इस काम में हमेशा सावधानी रखना चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा भी अगर हम लोग हड़बड़ी करेंगे तो आसपास का सामान जो है वो नुकसान हो सकता है। हम लोग पहले धीरे धीरे ये जो सिलिकॉन की जो लेयर होगा उसको कटिंग करेंगे, स्लोली कटिंग करेंगे जिससे हमारा ट्रक उखड़ ना जाए। ठीक है दोस्तों, हम इसको स्लोली कटिंग करेंगे चारों दिशा में। देखिए दोस्तों, सिलिकॉन की जो लेयर है धीरे धीरे रिमूव हो रहा है। दोस्तों, अगर आपको इस लेवल का अगर हैंड स्किल प्रैक्टिस करना है या सीखना है तो आप हमारा इंस्टीट्यूशन ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, रिमूव होना शुरू हो चुका है। चारों दिशा में हम लोग कटिंग कर चुके हैं सिलिकॉन को। अभी हम लोग किसी एक कोने को हिट करेंगे स्लोली, उसके बाद हम लोग उसको निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, पहले चारों दिशा में डिस्ट्रीब्यूट हम लोग कर देंगे हीट एयर को धीरे धीरे। सील रिमूव ट्रिक नंबर 1 है, बहुत सारे ट्रिक है, इसमें हम लोग यूज नहीं करेंगे फ्लक्स, क्योंकि दोस्तों फ्लक्स यूज करने से क्या होता है, आस पड़ोस की जो कंपोनेंट होता है उसके अंदर फ्लक्स इंसर्ट हो जाता है और ये आपस में जुड़ जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी एक कोने में हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा हीट देंगे, जो कि हमारा जो 11 नंबर ब्लेड है वो इंसर्ट हो चुके। ये काम बहुत ही धीरे धीरे करना चाहिए दोस्तों। देखिए इंसर्ट हो रहा है धीरे धीरे। अभी हम लोग थोड़ा सा एक साइड में उसको निकालेंगे। देखिए दोस्तों, धीरे धीरे ये रिमूव हो रहा है। फिर हम लोग थोड़ा सा पुश करेंगे इसे, फिर दूसरी जगह से देखिए दोस्तों, धीरे धीरे रिमूव होने लगा है।
ये देखिए दोस्तों 75% ऊपर उठ चुका है। अब हम लोग लास्ट साइड को उठाएंगे बिल्कुल धीरे से। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल धीरे से हम लोग उठाएंगे। ठीक, आपने देखा दोस्तों ये जो सील्ड है वो निकल चुका है। इसको टूजर में हम लोग बड़े प्यार से दूसरी साइड रख देंगे। अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे कोई कंपोनेंट झड़ा तो नहीं है, कोई रिमूव तो नहीं हुआ है। एक कॉइल है जो कि थोड़ा सा मूव हो चुका है, उसको हम लोग, ये टूट चुका है। हाँ ये टूट चुका है दोस्तों। ये एक डेड मदरबोर्ड है, हम लोग प्रैक्टिस के लिए इसके ऊपर ऑपरेशन कर रहे थे। आपने देखा कितनी आराम से, कितनी इजीली ये निकल गया। प्रॉपर प्रोसीड्योर में अगर ये काम करेंगे हम, बिना नुकसान में शील्ड उतर जाता है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह हम लोग शील्ड को बिठा सकते हैं। वीडियो को क्लोज करने से पहले एक लाइन और एक टॉपिक में बता देता हूँ। जब भी हम लोग शील्ड को रिमूव करेंगे तो हमारा एयर रहेगा 50 और टेम्परेचर रहेगा 350। अगर हम इसको शील्ड को दोबारा बिठाएंगे तो हमारा एयर रहेगा 30 और हमारा टेम्परेचर रहेगा 330। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।